हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल बंकाई गेमिंग। दोस्तों आज हम वापस आ चुके हैं 46 स्टेज के साथ। और दोस्तों मैं एक चीज़ के लिए गाइस आपसे सॉरी चाहता हूँ। गाइस मैंने बहुत दिनों के बाद वीडियो डाली और गाइस कुछ लोग कमेंट करके बोलेंगे कि आपने सिर्फ लेवल 25 से लेवल 25 से लेवल 46 की वीडियो बनाई है। तो दोस्तों लेवल बाकी जो गाइस लेवल 25 से जो मैं लेवल छूट गए थे उनकी गाइस वीडियो जल्दी आएगी, बहुत जल्दी आएगी। सो दोस्तों बिना किसी देरी के हम चल बढ़ते हैं हम अपने स्टेज की ओर। दोस्तों आज हम कंप्लीट करेंगे 46 और 47 स्टेज। आजा आजा आजा। हाँ अरे आते ही काटना स्टार्ट कर दिया इन लोगों ने। चलो कोई दिक्कत की बात नहीं है, तो मस्त हम लोग मगन में रहेंगे। मुझे पता है इस समुराई के बारे में। बस ये जो मिनी बॉस होता है, मिनी बॉस, इससे बस मेरी फाइट होता है। बड़ा मज़ा आता है मिनी बॉस को डिफीट करने में। गाइस मुझे क्या चीज़ टेस्ट करनी है, पता है क्या? जब हम लोग डिस्गाइज उसके साथ से हमको कवच आता है, ओके ठीक है। अगर हम डिस्गाइज बन के नीचे जाएंगे तो हमारा डिस्गाइज ऑटोमेटिक टूट जाएगा, ओके ठीक है, सही है। मस्त धीरे धीरे अपने कारनामे करते हुए। बाप रे बाप, क्या करेगा बे हैं? नो अच्छा दूसरा पत्थर भी गिरना था। भाई ये देखो कितना पास में आ गया हूँ मैं। रुको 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 रुको। वो भाई उसको कितने पास में काटो में आ गया था मैं। बाप रे बाप। चलो ये इतना इजी भाई। कुछ तो हार्ट दे दो, कुछ तो हार्ट दे दो। फुदकते फुदकते हमारा अराशी बहुत खुदकुराम है रे। मुझे पता है बहुत गंदे गंदे जोक्स मारता हूँ, लेकिन जोक्स मारना मेरा महत्व नहीं है। मेरा महत्व है उस गेम को कम। ये क्या था? ये ये क्या? वो बैठ भाई ये बैठ के जब देखो फिर से दिखाता हूँ आप भाई क्या है। रुको दिखाता हूँ, रुको। अरे भाई हो जा अब। छोड़ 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 छोड़। अरे लो लटक गया राशि, मस्त पूरा गर्दन चीर के गया। पंछी बनूं उड़ता फिरूं मस्त गगन में, आज मैं आजाद हूँ दुनिया की चमन में। सू अब हमारा सू है सू। चलो मुझे पता था कि जमीन नीचे गिरेगी। सो गाइस कल हम करेंगे नो डिस्गाइज चैलेंज। हाँ गाइस कल गाइस हम चैलेंज करेंगे नो डिस्गाइज चैलेंज। जो गाइस अभी ये जब हम शील्ड नहीं करते हम पत्थर बन जाते हैं, फिर हम जो सुसाइड बम्बर से बच जाते हैं, वो चैलेंज अगर हम नहीं वही चीज़ गाइस समझे कैसे हमने किया ना अभी। गाइस ये कल हम एक चैलेंज करेंगे, इसमें गाइस मैं ये चीज़ को नहीं यूज़ कर सकता। बड़ा इंटरेस्टिंग चैलेंज होने वाला है, देखते हैं क्या होता है। चलो खोलो फटाफट, आराम से आराम से।
हाँ शाबाश भाई। क्या भाई, क्या देखा मैंने इसको इससे किया भाई, भाई मुझे कुछ नहीं हुआ, पता नहीं क्यों। अच्छा, इन दोनों का मैशअप तुरंत होता है। तो गाइस चलते हैं गाइस हमारे 47 स्टेज की ओर। अरे दादा, ये है, कोई दिक्कत की बात नहीं। अरे ये सही टाइम पे हट गया मैं। चलो, अरे भाई संभल के, नहीं तो अभी तुम मरते। चलो डन। हा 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 हा। अच्छा ये है यहाँ पर, निकल। पिंकिश बैक शॉट निकल जाए। हाँ निकली ना, मेरे वॉइस कमांड पे काम करती है ये। अरे भाई वहाँ से नहीं होगा, इसको वही से करना पड़ेगा। थोड़ा सा चलता है। हाँ बस कुछ लोग बोलेंगे कि मैं ऐसे लाइव स्ट्रीम की तरह वो क्यों कर रहा हूँ नाटक, ऐसा लगा कि मेरी लाइव स्ट्रीम चल रही है। लेकिन गाइस कभी कभी गाइस मेरी वॉइस बिल्कुल लाइव स्ट्रीम की तरह हो जाती है। चलो हाँ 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 हाँ, इससे बोलते हैं स्टेज। ये रुको, अरे लो भाई कर दिया कब। 5 लाइफ लेफ्ट। टुचुक टुचुक, ये कैसा अटक गया था राजी यहाँ पर। ये सही है फिलहाल। यहाँ छुप जाओ और उड़ा के चेक पॉइंट ले लो। क्या हो, फिर से राशि को ट्रिपल कर दिया। चलो, अरे सही टाइम पे शॉट निकली है, और सही टाइम मैंने डिस्गाइज भी यूज़ किया है। इसलिए गाइस अगर आपको निंजा राशि गेम खेलना तो गाइस आपको जो है डिस्गाइज और शुरुकिन का गाइस आपको मेल पता होना चाहिए। मतलब गाइस आपको तुरंत शुरुकिन तुरंत डिस्गाइज, मेरा गाइस यही फंडा है। ऐसे अगर शुरुकिन पे बटन टच हुआ तुरंत गाइस मैं डिस्गाइज बन जाता हूँ। मैं झूठ नहीं बोलूँगा, सही में मैं ऐसा करता हूँ। तुरंत भाई सब मैं चलिए मैं क्या करता हूँ ना, स्पीड रन करने की कोशिश करता हूँ। देखो गाइस ये देखा मेरा मेल, ताल मेल, ये देख रहे हो भाई भाई। और इसी तरह हमारा ख़त्म होता है। हाँ दोस्तों, आशा कर दूँगा आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। और थैंक यू फॉर 10 सब्सक्राइबर्स। और गाइस आपसे वीडियो बस टाइम पर आएगी, और कहते हैं हम लोग हाँ अच्छा गाइस वीडियो टाइम पर आए, कोई डिले नहीं होगा वीडियो में, अब से बिल्कुल टाइम पर आएगी वीडियो। और दोस्तों कल हमारा चैलेंज होने वाला है नो डिस्गाइज चैलेंज, हम कल करेंगे, और इसी चैलेंज में बहुत मज़ा आएगा। दोस्तों टाटा बाय बाय, सी यू, थैंक यू फॉर सब्सक्राइबिंग। एंड जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू फॉर 10 सब्सक्राइबर्स, टाटा बाय बाय, सी यू।